नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आर्यन मोबाइल टिप्स यूट्यूब चैनल में। अगर आप भी यूज करते हो इन्फिनिक्स स्मार्ट 20 का फ़ोन, तो इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि आपके फ़ोन में कॉल आवाज़ प्रॉब्लम, जैसे कॉल करके आप बात कर रहे हैं या आवाज़ आ नहीं रहा है या आवाज़ जा नहीं रहा है, कॉल से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होगा 100% इस वीडियो में सोल्व करके आपको बताने वाले हैं। लेकिन आपको शुरू से लेके एंड तक वीडियो में बना रहना है। तो सबसे पहले अपना फ़ोन डायलर जो होता है उसमें लॉन्ग प्रेस करके रखना है, यानी कि उस पर दबा के रखना है। तो फ़ोन डायलर पे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस होगा। राइट साइड देखिए, यहाँ पे ऐप इन्फो का ऑप्शन मिलेगा, तो इसी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने ऐसा इंटरफेस, ऊपर से तीसरा वाला ऑप्शन है स्टोरेज एंड केस का, तो इसी वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे इस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे, लेफ्ट साइड पे नीचे ऑप्शन देखने को मिलेगा क्लियर वाला करने का, तो इसी वाले ऑप्शन पे आपको एक बार खाली क्लिक कर देना है। जैसे इस वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे, राइट साइड नीचे डिलीट का ऑप्शन है, डिलीट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। इतना काम करके आपको पूरा बैक आ जाइए। यहाँ पे आप जो है कॉल लगाइए, कॉल लगेगा भी कि आवाज़ जा नहीं रहा था, आ नहीं रहा था, वो प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। और जिसके फ़ोन में आवाज़ जा नहीं रहा है, आ नहीं रहा है, माइक प्रॉब्लम, कोई नज़दीकी में मोबाइल की दुकान पे अपना फ़ोन दिखा